हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन इन माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज का हमारा व्लॉग जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस व्लॉग में हम विज़िट करेंगे मलकवाल से वज़ीराबाद शहर तक, जिसमें हम शहर, देहात और मुख्तलिफ़ जगहों का विज़िट करेंगे। आज का ये व्लॉग जो कि बाइक पर है, रोड बाय रोड से हम मुख्तलिफ़ शहर जैसा कि गुजरात हो गया, वज़ीराबाद हो गया, मलकवाल सिटी हो गया, और रास्ते में जो प्लेसेस या जो जगह मशहूर फेमस जगह या जो चीज़ें आएंगी, अब हम आपके साथ शेयर करेंगे।